Today we will revise chapter French Revolution and one chapter from civics, that is democracy. First of all, I want to revise symbols which are given in the book. For example, broken chains. Broken chains represent the act of becoming free. Bundle of roads. Unity. Strength lies in unity. Strength lies in unity. Next is eye within a triangle radiating light. Eye within a triangle radiating light. Knowledge. Rays of sun will drive away the clouds of ignorance. Sceptre, symbol of royal power. Snake biting its tail to form a ring. Eternity. Red cap. Blue, white, red. National colors of France. Winged woman. Personification of law. The law tablet. All are equal before law. And slogan of French Revolution. Liberty, equality and fraternity. These are the symbols, slogans of French Revolution. Next is trouser with stripes. Jacobins, yeah, Saint Cleuto's, jo bhi hai. Kaun pehante the trousers? Jacobins. Ab aa jao beginning of the chapter. First of all, Louis became ruler of France in 1774. He helped the Dutch 13 colonies of America in their war of independence. He got Dutch treasury, empty treasury. He decided to impose Dutch on people, taxes. He exempted the people of Dutch estates. First and second estate. People of Dutch estate had to pay taxes. First and second estate were Dutch of the population. First and second estate only 10% of the population. Third estate was Dutch of the Dutch person. First and second estate owned land Dutch. Third estate owned land Dutch 40%. Third estate, 40%, first and second estate, 60%. Direct tax paid by people of third estate, Kele. It was collected by church. It was dash of the produce, one tenth of the produce. French Parliament, body of estate general. Who wrote social contract? Who wrote spirit of laws? Who wrote two treatises of the government? Who said power should be divided between legislature and executive? Who said, who criticized absolutist monarchy? Who said there should be social contract between people and their rulers? People, philosophers belonged to Dutch estate. Who wrote pamphlet, what is the third estate? Abbesses belonged to Dutch estate. Leader of third estate, Montesquieu, Abbesses and Mirabeau. Abbesses and National Assembly was formed by the people of first estate, second estate, third estate. Louis called meeting of first and Louis called the meeting of the state's own dash 1780. अब आपको यहाँ पे जो मैं main कहना चाहती हूँ, learn the dates and years. 5th मई 1789, what happened? अब मैं आपको पूछ रही हूँ, next is कि third state walked out of the meeting on 20th June 1789. अब आप बताओगे बेस्टाई फोर्ट
14 जुलाई, जून के बाद जुलाई है ना, 14 जुलाई 1780, अब जुलाई के बाद अगस्त, 4th अगस्त 1789 को क्या हुआ, फायर डिक्री। मई जून जुलाई अगस्त यू हैव टू लर्न ऑन। यस मैम, यस मैम, यस मैम, ये लर्न डेट वाइज मई जून जुलाई अगस्त, मई 5th मई 1789 है सारे। What happened on 5th May 1789? After how many years he called this meeting? 175. It means earlier this meeting was called by his, not by his father, but by his, means by his grandparents. Earlier this meeting was called by the ancestors of Louis 16. And then he called this meeting after how many years? 175 years. And then learn according to the dates. First of all, 5th May 1789, then June, 20th June 1789, walked out of the meeting. Why meeting se bahar hai? Because decision was not taken in the favor of the people of the third estate. Kyunki unhone kya kaha tha ke voting should be done on the basis of estates, members, sorry. First and second estate demanded voting should be done on the basis of estate. So ye pata hona chahiye, theek hai? They came out of the meeting, named them as, decided to give limitations to the powers of, decided to frame dash for the France. How many years it took this? It took 2 years to frame the constitution of France. So people of third estate framed the constitution for France. Next, on 14 July, Bastille Fort was stormed. 14 July 1789. And 4th August, fire decree. It was abolished. Powers of church were also taken. Buildings जो थी चर्च की लैंड छीन के वहां पे क्या बनाई, गवर्नमेंट बिल्डिंग्स। तो इस वजह से आपको ये सारा ईयर वाइज लर्न करना। देन इन 1791 फ्रांस बिकेम कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की। हु गॉट राइट टू वोट, ओनली मेन। वुमेन वर गिवन राइट टू वोट, नो। देन नेशनल असेंबली जो थी दैट डिवाइडेड पीपल ऑन द बेसिस ऑफ एक्टिव एंड पैसिव सिटीजन का पार्ट कौन थी, वुमेन के चिल्ड्रन। वुमेन जो थी वो पैसिव सिटीजन थी, उन्हें राइट टू वोट एंड नॉन प्रॉपर्टी ऑनर्स दे वर आल्सो कंसीडर्ड एज पैसिव सिटीजन। ओनली एक्टिव सिटीजन कौन थे, हु वर एट द एज ऑफ 25, बट दे शुड बी प्रॉपर्टी ऑनर्स एंड टैक्स पेयर्स होने चाहिए थे। वो लोग टैक्स भी पे करते होने चाहिए थे और प्रॉपर्टी ऑनर्स भी होने चाहिए थे। तो उनको कंसिडर किया गया एक्टिव सिटीजन। इट मीन्स नेशनल असेंबली ने भी लोगों को डिस्क्रिमिनेट ही किया। कॉन्स्टिट्यूशन स्टार्टेड विद द वर्ड्स डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स ऑफ मैन। ये किसका कॉन्स्टिट्यूशन था, डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स ऑफ वुमेन एंड सिटीजन। तो इस वजह से आपको नेक्स्ट इज ओलंपेडी गॉर्जेस ने कोई पार्टी बनाई थी, नेम द पार्टी, सोसाइटी ऑफ एंड रेवोल्यूशनरी पार्टी, ये भी लर्न करना है, ठीक है, वुमेन की जो भी है लर्न इट। सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी एंड रिपब्लिकन वुमेन, लर्न इट। सोसाइटी ऑफ रेवोल्यूशनरी एंड रिपब्लिकन सेट अप बाय लंपेडी गॉर्जेस। अब फ्रांस में क्योंकि लुईस की पावर्स लिमिटेड हो गई, दैट्स व्हाई ही मेड सीक्रेट प्लानिंग विद ऑस्ट्रिया एंड कोई पर्शिया बोल रहा है, दैट इज प्रशिया, फिर आपने पर्शिया को रिएक्ट कर लेना वहां पे, प्रशिया, ऑस्ट्रिया एंड प्रशिया के साथ उसने सीक्रेट प्लानिंग की। मैरी एंटोनेट पास फ्रॉम डैश कंट्रीज, शी वाज ऑस्ट्रियन प्रिंसेस। फिर आपको लुईस वाज एग्जीक्यूटेड ऑन 21st जनवरी। हु रोट नेशनल सॉन्ग ऑफ फ्रांस, नेशनल एंथम ऑफ फ्रांस, सेम ही है, वही सॉन्ग बाद में क्या बन गया, नेशनल एंथम ऑफ फ्रांस।
National Assembly came to know about it. Lewis was called by court. Court put a charge of betrayal ka uske upar aarop laga gaddari ka and Lewis was executed on 21st January 1793. Lewis was executed on 21st January 1790. Kyunki jo years dates hai na wo sequence order mein likhne aayenge hi aayenge. Next is ab kon aage Jacobins. Period of 1793 to 94 in French Reign of Terror. Who was the leader of Jacobins? क्या लेके आया था? Equality, Republican form of government, equality, and साथ में और भी इसने कुछ किया था. He abolished slavery. In which year he abolished slavery? 1794. He abolished slavery in 1794. अब रॉबस्पियर गेव स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स टू द पीपल हु आर नॉट इन द फेवर ऑफ डेमोक्रेसी मोनार्की और रिपब्लिकन. रिपब्लिकन ही सेंड द पर्सन टू गुलेटन. इट वाज अ डिवाइस बाय विच पर्सन वाज बीहेडेड. गुलेटन वाज गैस टेम्पर और डिवाइस. डिवाइस बाय विच पर्सन वाज बीहेडेड. रॉबस्पियर आल्सो सेंड टू गुलेटन बाय द कोर्ट. अब आपको पूछा जा सकता है हाउ मेनी डायरेक्टर्स वर देयर इन डायरेक्टिंग. Five directors. So directors, jo the powers were divided over. It was divided. Their rule brought political stability or instability. Now who came to power? In which year he came to power? Earlier he was military. He issued dash. या फिर नेपोलियनिक कोड सिविल कोड एक ही बात है. अब नेपोलियन के सिविल कोड्स में से ट्रेड गिल्ड्स. व्हाट डू मीन बाय ट्रेड गिल्ड्स? एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स. गिल्ड्स का मतलब एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स. ये टेंथ का भी क्वेश्चन है. टेंथ में नेपोलियन साथ जाना है तो बोर्ड में भी ये कितनी बार क्वेश्चन आ चुका हुआ है. व्हाट डू मीन बाय गिल्ड्स? एसोसिएशन ऑफ ट्रेडर्स. ट्रेडर्स ने अपनी एसोसिएशन बनाई थी जो उनके राइट्स के लिए लड़ती होती थी. नेपोलियन रीइंट्रोड्यूस्ड. नेपोलियन ने एक और भी चीज रीइंट्रोड्यूस की थी मोनार्की. नेपोलियन दोबारा मोनार्की लेके आया था पता है ना. रॉबस्पियर रिपब्लिकन फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट लाया बीच में. डायरेक्टर्स एक हिसाब से डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट लाए. रॉबस्पियर अगेन ब्रोट मोनार्की. वो दोबारा मोनार्की लेके आया था. सॉरी नेपोलियन. नेपोलियन ब्रोट मोनार्की. दोबारा मोनार्की आई. दोबारा स्लेवरी आई. आफ्टर हाउ मेनी इयर्स? Slavery was reintroduced in France. There was triangular slave trade between teen aapko Europe, Africa and aapko is way se naam deke pucha jana beech mein ek wrong option ho jani hai. Next, Napoleon invaded dash countries, Asian countries, European countries, African countries. European countries. European countries made an alliance against. Name the European countries. Austria, Britain, Russia and Prussia. Austria, Britain, Russia and they defeated Napoleon in the battle of in 1815. Napoleon was sent to Dash Island, Rangoon ke Saint Helena, Andaman and Nicobar Island. Saint Helena's Island. Napoleon was sent to Saint Helena's Island. Women in France got right to vote in 1946. अब अगर मैं पूछूं कि फ्रांस स्लेवरी वाज टोटली अबॉलिश्ड इन 1848. ये सारे वन मार्क क्वेश्चंस हैं. सीक्वेंस ऑर्डर भी नहीं में से बनने हैं क्योंकि जहां पे इयर्स डेट्स होती हैं वो सीक्वेंस ऑर्डर बन जाते हैं. मैच भी नहीं में से बनने हैं. ठीक है तो इस वे से आप तैयारी करो इस चैप्टर की. नेक्स्ट इज डेमोक्रेसी. फीचर्स देखे गलत देखे पूछा जाना है. Out of these, one is not the feature of democracy. Identify. आपको तीन options democracy के features. एक wrong option देके पूछा जाना है. इनमें से एक feature नहीं है democracy का. Identify. ठीक है. फिर यहाँ आपको merits देके कहा जाना है. Demerit दे देना और कहा जाना है one of इन जो merits दिए गए हैं ना democracy के इनमें से एक merit नहीं है. जैसे मैं बोल दूं मेरिट सारे मैं मेरिट बोल के साथ में मैं कह दूं इन डेमोक्रेटिक कंट्रीज इलेक्शंस आर एक्सपेंसिव. क्या ये मेरिट है?
डी मेरिट है। अगर मैं सारे डी मेरिट दे दूं, एक मेरिट दे दूं, तो आप पहचान लोगे ना, आपको ये सारे पड़े हुए हैं। अगर पूछा जाए वन पर्सन वन वोट वन वैल्यू, कहां पे फॉलो किया जाता है, लिसन केयरफुली, सऊदी अरेबिया, एस्टोनिया, फिजी, इंडिया। अब नहीं फॉलो किया जाता, यू शुड नो द कंट्री, सऊदी अरेबिया, फिजी एंड एस्टोनिया। कहां पे रशियन माइनॉरिटी जो है उसे राइट टू वोट, एस्टोनिया। कहां पे वुमेन के वोट की वैल्यू कम है, कहां पे इंडिजीनियस फिजी की वैल्यू ज्यादा है। तो इस वेग से ये क्वेश्चन आपको करने हैं। कहां पे रेस्पेक्ट ऑफ राइट्स नहीं है, जिम्बाब्वे। कहां पे कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस अपने आप गवर्नमेंट ने कर लिए। कहां पे प्रेजिडेंट की पावर्स इंक्रीज हो जाती हैं। अगर आपको पूछा जाए जुडिशरी इज नॉट इंडिपेंडेंट इन, अब मैं बोल लूं आपको कंट्रीज, इंडिया, यूएसए, जिम्बाब्वे। नेम द कंट्री इन विच इलेक्शंस आर हेल्ड आफ्टर एवरी सिक्स इयर्स। पीआरआई मैक्सिको, पीआरआई जेनुपेव, जिम्बाब्वे, पीआरआई मैक्सिको। फुल फॉर्म ऑफ पीआरआई इंस्टीट्यूशनल रेवोल्यूशन लीडर प्रेजिडेंट ऑफ जिम्बाब्वे और लीडर ऑफ जेनुपेव रॉबर्ट मुगाबी। परवेज मुशरफ वाज द प्रेजिडेंट ऑफ पाकिस्तान। हाउ मेनी फेमाइंस अकर्ड इन पाकिस्तान इन 1958 टू 61, कितने आए थे, सॉरी इन चाइना, हाउ मेनी फेमाइंस, टू फेमाइंस, हाउ मेनी फेमाइंस। तो इन इंडिया इन दोज डेज इकोनॉमिक कंडीशन वाज गुड और पुअर, इंडिया में भी पुअर थे। इन इंडिया पीपल, आपको अगर पूछा जाए वाज इन इंडिया पीपल फेस द प्रॉब्लम ऑफ शॉर्टेज ऑफ फूड, इंडिया में शॉर्टेज ऑफ फूड की प्रॉब्लम नहीं आई थी, वेयर एज चाइनीज पीपल फेस दिस प्रॉब्लम। एंड इन चाइना बिकॉज टू फेमाइंस आए थे, ओनली वन पार्टी इन चाइना एंड दैट पार्टी इज नॉट आंसरेबल, दैट इज कम्युनिस्ट पार्टी, वेयर एज इन इंडिया वी हैव मल्टी पार्टी सिस्टम एंड अवर मल्टी पार्टीज दे आर आंसरेबल टू द पीपल। क्योंकि इंडिया में ब्लेम करते रहते हैं एक दूसरे को और ब्लेम करके प्रेशराइज भी करते हैं दूसरों को कि फुलफिल योर प्रोमिसेस दैट द पार्टी हैज डन इन इट्स मैनिफेस्टो। तो इंडिया में कहीं ना कहीं पॉलिटिकल पार्टीज ही दूसरी ओपोजिशन से काम करवा लेती हैं, उसे फोर्स करके, रूलिंग पार्टी को फोर्स किया जाता है कि अपने प्रोमिसेस को पूरा करे। टू एक्ट्स एज ए वॉच डॉग इन इंडिया, रूलिंग पार्टी और ओपोजिशन पार्टी। ओपोजिशन पार्टी एक्ट एज ए वॉच डॉग इन keeps an eye on the functioning of ruling party, force it to fulfill its promises that it has done in its manifesto. So is way se aap ye sare questions learn karoge, democracy, Zimbabwe, Mexico, China, Pakistan, Saudi Arabia, Estonia, Fiji, India ke to features sabko pata hai. Good democracy kahan pe hai, which is the largest democracy, इंडिया। इंडिया में हम सारे फीचर्स फॉलो करते हैं जो एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में होने चाहिए।